अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। ये हमारा एलजी का फ्रिज है जो डीलर विजिट पे आया है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके डोर पे माइनर छोटा सा क्रैश आ गया है, इसलिए कस्टमर लेना नहीं और थोड़ी सी फोटो शूट भी होगी हमारी। तो ये एक लड़का ही को साइड में कर रहा था जिसका मॉडल सीरियल नंबर लेके इस कॉल को हम कंपनी भेज देंगे और रिप्लेस होके आ जाएगा। ये सब इसमें करना पड़ता है। इसका मॉडल नंबर है और ये है इसका सीरियल नंबर। तो पूरा ख़राब हो गया। ये आज का कॉल था हमारा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।